Hello friends, this is Harry from English Classes and today I'm going to tell about next structure, that is about is and are plus two. In this video I will tell you about positive, negative, interrogative and the WH word, okay, in the all format. Okay, I will tell you in differently, so please let us start to learn. First of all, we just have to see the positive structure. Okay, so see, subject plus is, am, are plus two plus be one plus object. Okay, subject plus dash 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 ne wala hai, ne wali hai, ne ko hai. Wherever we have to find at the last of a sentence, these are the Hindi words. Okay, ne wala hai, ne wali hai, ne ko hai. At that time, we have to use this structure, subject plus is mr plus 2 plus be 1 plus object. We know very well that 2 is preposition and after preposition, okay, except 2, okay, except 2. Remain all part of the preposition. Okay, they take before. But here we have to apply 2 plus be 1. Okay, it shows also infinitive, right? But we don't have to take care at that way. Simply we just have to understand that subject plus is a mark plus 2 plus be 1 plus object. दोस्तों अगर किसी भी सेंटेंस के अंत में ने वाला है, ने वाली है, नेको हो तो सिंपली आपको ये वाली स्ट्रक्चर यूज करना है और इसी स्ट्रक्चर के माध्यम से आप सेंटेंसेस को बना सकते हैं और इजीली तरीके से बोल सकते हैं. तो देखिए कुछ सेंटेंसेस को मैं यहाँ पे दिया हूँ, आप देख सकते हैं. दे आर टू गो टू हाउस, ठीक है, वे लोग घर जाने वाले हैं. वी आर टू पास एग्जाम, हम लोग परीक्षा पास करने वाले हैं. यू आर टू बीट देम, आप उन लोगों को मारने वाले हो. सी इज टू डांस ऑन स्टेज, ऑन स्टेज, ओके, वह डांस पर, वह स्टेज पर नाचने वाली है. ही इज टू क्लाइंब ऑन द ट्री, वह पेड़ पर चढ़ने वाला है. सपोज इफ आई से अबाउट वह पेड़ पर चढ़ने वाला है, फॉर दैट व्हाट शुड आई से, ओके, ही हैज टू क्लाइंब ऑन द ट्री. नो, He has to, अगर बोलेंगे तो वहां पे क्या होगा, उसे पेड़ पर चढ़ना पड़ता है. He is to climb on the tree. They are to maintain discipline. उन लोगों को डिसिप्लिन मेंटेन करने वाले हैं या वे लोग डिसिप्लिन को मेंटेन करने वाले हैं. You are to grow smoothly. आप स्मूथली ग्रो करने वाले हो. So these are the sentence which I have spoken recently. Okay, so these all are from positive structure. Now we can use subject plus is, am, are plus 2 plus be 1 plus object. If you don't know about use of is, am, are, so please you can see here, if the subject is there, I, for that we have to apply am. Okay, if the singular, if the plural subject is there, for that we have to use are, and if the singular subject is there, for that we have to apply is, right? He, she, it, them, and singular subject. So for that we have to apply is, and we just have to follow this one, that is SSPB. If the subject is singular, so verb is also singular. If the subject is plural, so verb must be in the form of plural. So we just have to take care in these things, that is SSPP, right? Now we are just going to next structure, that is about negative. Okay, so we have to follow also negative structure, that what is saying about here. So see please, subject plus is, am, are plus not plus 2 plus be 1 plus object. अगर किसी भी सेंटेंस को नेगेटिव बनाना है तो सिंपली आप सपोर्टिंग वर्ब के बाद नॉट वर्ड का इस्तेमाल करें तो आपका सेंटेंस पॉजिटिव से नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है इजीली तरीके से. सो वी आर नॉट टू किल एनिमल्स, हम लोगों को या हमें एनिमल्स को नहीं मारने वाले, या हम एनिमल्स को नहीं मारने वाले हैं. दे आर नॉट टू वेक्स समवन, ठीक है, वे लोग अन्य लोगों को नहीं परेशान करने वाले हैं. वी आर नॉट टू ओपन आवर माउथ, हमें अपना मुंह को नहीं खोलने वाले हैं, या हम अपने मुंह को नहीं खोलने वाले हैं. इट इज नॉट टू रेन इन दिस एरिया, इस एरिया में वर्षा नहीं होने वाली है. सी इज नॉट टू कुक द फूड, वह खाना नहीं बनाने वाली है. वी आर नॉट टू कंट्रोल डेटा, ओके, हम लोग डेटा को कंट्रोल नहीं करने वाले हैं. दे आर नॉट टू राइट अगेंस्ट दियर एनिमी, वे लोग अपने दुश्मन के बारे में नहीं लिखने वाले हैं. सो दीज आर द सेंटेंसेस व्हेन वी जस्ट हैव टू सी, फॉर दैट वी जस्ट हैव टू यूज दिस स्ट्रक्चर दैट आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट, सब्जेक्ट प्लस इज एम आर प्लस नॉट प्लस टू प्लस बी वन प्लस ऑब्जेक्ट. सो गाइस वी आर जस्ट गोइंग टू मूव फॉर द नेक्स्ट स्ट्रक्चर दैट इज इंट्रोगेटिव.
We know that importance of integrative structure is too important, is too necessary, is too precious. Okay, so for that we just have to learn and how that is the integrative structure. So please, we just have to move for the next structure, that is about integrative. For this structure, that is SMR plus 2 plus V1 plus offset. Already seen about positive and negative structure. Now it is time to study about interrogative and WH word structure. Okay, so see please, this is interrogative structure. Okay, so you know very well that importance of interrogative structure is too necessary, right? So see, first of all we have to apply is mr plus subject plus 2 plus v1 plus object plus interrogation mark, right? So accordingly we just have to use this structure. So sir, agar main baat karu easy to sing a song, क्या हुआ गाना गाने वाला है, इजी टू सिंग अ सॉन्ग. ओके, इजी राइट अ पोएम, क्या हुआ कविता लिखने वाली है. आर यू टू गिव मी अ पेन, क्या आप मुझे कलम देने वाले हो. आर हियर टू फेच वाटर, क्या वे लोग पानी लाने वाले हैं. आर वी टू फेस प्रॉब्लम, क्या तुम समस्या का सामना करने को हो, क्या तुम समस्या सामना करने वाले हो. तो अगर मैं किसी भी सेंटेंस को पूछूं इंट्रोगेटिव से, अगर मैं क्या आप यहाँ आने वाले हो, तो उसका आंसर आप किस में देंगे, यस और नो. इफ आई टेल टू यू ऑल दैट आर यू टू कम हियर, यू विल आंसर मी इन एस और नो. ओके, बट इफ यू आस्क द क्वेश्चंस विद द डब्ल्यू एच वर्ड, यू हैव टू आंसर इन डीपली, यू हैव टू आंसर इन डिटेल्स. फॉर दैट आई वॉन्ट अ कंप्लीट आंसर. ओके, सो इट हैज सम डिफरेंसेस. If you ask with the interrogative and if you ask with the WH word, okay. So for that, we just need the answer here, okay, from this side, yes or no. But if you ask and if you want answer from this side, then we just need details answer, okay. So this is the difference between interrogative and the WH word here, right? So see please, are we to face the problem? क्या हम लोग समस्या का सामना करने वाले हैं, या क्या आप समस्या का सामना करने वाले हो. तो अगर इस तरह का सेंटेंसेस को बोलना है तो सिंपली आप ये वाली स्ट्रक्चर को यूज करें. नाउ वी आर जस्ट गोइंग टू लर्न अबाउट द नेक्स्ट स्ट्रक्चर, दैट इज टू इंपॉर्टेंट डब्ल्यू एच वर्ड. ओके गाइस, सो सी प्लीज, दिस इज डब्ल्यू एच वर्ड प्लस इज एम आर प्लस सब्जेक्ट प्लस टू प्लस गिवन प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क. अक्सर स्टूडेंट गलती क्या करते हैं कि टू को आप इज एम आर के बाद जस्ट यूज करते हैं, क्योंकि हमने पॉजिटिव स्ट्रक्चर में बताया था कि जस्ट इज एम आर के बाद टू का यूज करना है. तो इन दिस स्ट्रक्चर आई एम टेलिंग यू डब्ल्यू एच वर्ड प्लस इज एम आर प्लस सब्जेक्ट प्लस टू प्लस वी वन प्लस ऑब्जेक्ट, इसी के जरिए से हमें बनाना है. तो सी, वाई आर यू टू, ओके कम हियर, वाई आर यू टू कम हियर, आप यहां क्यों आने वाले हो. Where are they to stay? ठीक है, Where are they to stay? वे लोग कहाँ ठहरने वाले हैं. Who is to speak? कौन बोलने वाला है. अगर मैं बात करूं What is he to do? वह क्या करने वाला है. When is he to sleep? वह कब सोने वाली है. Which car is he to buy? वह कौन सा कार लेने वाला है. तो अगर इस प्रकार के सेंटेंसेस को बोलना है तो फॉर दैट वी जस्ट हैव टू यूज दिस स्ट्रक्चर, दैट इज डब्ल्यू एच वर्ड प्लस इज एम आर प्लस सब्जेक्ट प्लस टू प्लस वी वन प्लस ऑब्जेक्ट. एंड दिस स्ट्रक्चर विच इज एनहेंस यू इन डिफरेंटली वे इन स्पीकिंग अ स्किल. सो प्लीज यूज इट एंड स्पीक फ्लुएंसी. आई होप दैट मीन्स यू विल जस्ट लाइक एंड एंजॉय विद दिस वीडियो. सो प्लीज इफ यू जस्ट लाइक इट,